जरा सा और करीब हो जाए मेरे। الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه، لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقد دمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلس فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. کی تفسیر کے سلسلے میں تقریروں کا سلسلہ آج ختم ہو رہا ہے. توفیقات الہی نے بڑا کرم کیا کہ میں اس قابل بھی ہو سکا کہ مسلسل 28 دن آپ کو زحمت دوں اور آپ کی سماعت کے لیے تحفہ علم و فکر فراہم کروں. آج تقریر سلسلہ تفسیر میں آخر ہے اور کل جیسا کہ آپ کو معلوم ہے تفسیر پر تقریر نہیں ہوگی بلکہ حضرت ابو طالب کی یاد میں محفل منعقد ہوگی جس میں آپ بلند پایا افکار سماعت فرمائیں گے اور اس کے بعد حضب عادت آپ کی مسلسل زحمتوں کو پیش نظر رکھ کر یہاں کے کارکن وہ امام ضامن آپ کی نظر کریں گے جو ہر سال یہاں کا طریقہ ہے. آج میں آخری تقریر کر رہا ہوں اس لیے کچھ خلاصہ بھی ہے کچھ دعوت بھی ہے کچھ متصادم اور متخاصم افکار پر گفتگو بھی ہے اور پھر میرا سلسلہ کلام بھی ہے جہاں کل میں نے گفتگو کو ختم کیا تھا. بعد سرکار رسالت ماں صلی اللہ علیہ وسلم تفسیروں کا شوق ہوا مسلسل تفسیریں لکھی گئیں. ابن عباس نے تفسیر اپنی لکھی, قتادہ, مجاہد اور اسی طرح بعض اجلہ صحابہ نے یہ چاہا کہ
مشکلات آیات کو جمع کر کے اس کو سمجھانے کی کوشش کریں, مگر سب کے سب اسی طریقے عمل پر مجبور تھے کہ یہ تفسیر کبھی بھی سمجھ میں نہیں آ سکتی جب تک کہ نزول نہ معلوم ہو کہ کہاں آیت نازل ہوئی اور شان نزول کے ساتھ آیت کی تفسیر کو اہم سمجھا گیا. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ مفسرین بھی آئے جنہوں نے اپنی اپنی تفسیر قرآن کو اپنی فقہ کے لیے اور اپنے مکتب فقہ کی نشر و اشاعت کے لیے استعمال کیا. شافعیین نے تفسیریں لکھیں, مالکی جین نے تفسیریں لکھیں, حنفی علماء نے تفسیریں لکھیں, حنبلی علماء نے تفسیریں لکھیں, اپنی فقہ پہ زور دیا. اس کے بعد وہ بھی مفسر آئے جنہوں نے یہ دیکھا کہ حکومت کیا چاہتی ہے, جیسے قرطبی نے بنی امیہ کے افکار کو تفسیر میں داخل کیا. یہ اندلس کا رہنے والا تھا, جان رہا تھا کہ اسپین میں کس طرح سے حکومت قائم ہوئی, تو اس نے زیادہ تر زور اس امر پہ دیا کہ افکار بنی امیہ کے تفسیر میں داخل ہو جائیں. اس کے بعد ایک دور آیا فلسفے کا کہ جہاں فلاسفہ یہ چاہتے تھے کہ قرآن کو فلسفے کے مزاج میں ڈھالا جائے, اس طرح سے محی الدین عربی نے تفسیر کی اور جس آیت کو انہوں نے لیا اس میں نشان نزول کی ضرورت تھی, نہ کسی کے نام کی ضرورت تھی, وہ اپنے فلسفیانہ انداز میں اور فکر تصوف میں غرق ہو کر صرف دو ہی باتوں پر بحث کرتے ہوئے چلے گئے اپنی دونوں جلدوں میں, کہ ذات واجب سے قریب کون ہے, ذات واجب سے بعد کس کو حاصل ہے, اور اس طرح سے یہ پوری تفسیر ختم ہو گئی. اس کے بعد ہم نے ان مفسرین کو بھی دیکھا جنہوں نے صرف و نحو کو سمجھانے کے لیے تفسیر کی, جیسے صاحب کشاف, کہ عرب کا استعمال کیا تھا, محاورہ کیا تھا, اشعار کس طرح سے مقزرمی ادب میں کہے جاتے تھے, قرآن نے کن الفاظ کو استعمال کیا, یہ کشاف کے لیے تھا. بیضاوی اور دوسرے مفسرین نے اس امر کی کوشش کی کہ کشاف سے ہٹ کر سیدھا سا ترجمہ ہو جائے اور جہاں وہ ضرورت سمجھیں اس امر کی کہ اس آیت سے ان کا مفاد حاصل ہوتا ہے, تو انہوں نے اپنی طرف سے اس میں معنی شامل کر دیے. اس کے بعد دور آیا طنطاوی کا, طنطاوی نے تفسیر کی اور کوشش یہ کی کہ جتنے سائنسی ایجادات ہیں سب کو قرآن سے ثابت کیا جائے. اس طرح سے تفسیر طنطاوی سائنسی ایجادات پر مشتمل ہو کر رہ گئی, اور انہوں نے یہ بتلایا کہ اگر گفتگو خلقت انسان سے ہے تو وہ معدے کی ساخت پہ بحث کرتے ہیں, آنتوں پر بحث کرتے ہیں,
वो खून के दौरान पे बहस करते हैं, वो कल्ब की कैफियत पे बहस करते हैं। इस तरह तफसीर तो जखीम तैयार हो गई, मगर ये कि वो एक अलाहदा ही इल्म बनकर रह गया। इसके बाद रशीद रजाए मिस्री ने तफसीर की, इसकी 30 जिल्दें हैं। इन्होंने तो हद ही कर दी, इन्होंने तफसीर में कुछ तो तंतावी से लिया, कुछ कशाफ से लिया, और आखिर में चल के इन्होंने एक मरतबा फिर सीरत अव्वलिया पर लौटने की कोशिश की, और जहां जहां वो चाहते थे, जहां जहां वो चाहते थे कि मिस्र पर जो असर नहजुल बलागा का है उसको कम किया जाए, इसलिए उन्होंने अपनी तरफ से बात ऐसी चीजों का इजाफा कर दिया कि जहां वो सनद नहीं देते। ये रशीद रजाए मिस्री की खसूसियत है कि 30 जिल्दों की तफसीर है। फकुल तालो न दो अब नाना व अब नाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम की तफसीर करते हुए इन्होंने हवाला दिया इमाम सादिक और ये कहा कि इमाम सादिक ने कहा है कि अनफुसना का जब इस्तेमाल हुआ तो रसूल ने अजिल्ले सहाबा को भी साथ ले लिया और अपने साथ इतने सहाबी साथ पैगंबर ले गए। ये रशीद रजाए मिस्री की कोशिश थी और उसका कोई हवाला नहीं, सनद नहीं, रावी का नाम नहीं, फकत ये कि इमाम सादिक से यह कौल हम नकल करते हैं। हिंदुस्तान की हद तक शाह अब्दुल कादिर देहलवी, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी, डिप्टी नज़ीर अहमद और फिर आखिर में शेखुल इस्लाम मौलाना अशरफ अली थानवी ने तर्जमा किया, और तर्जमे के बाद ये चाहा कि जहां जहां वो मुनासिब समझें ये बतलाएं कि शान नुज़ूल क्या है, इस आयत का मतलब क्या है। अगर फिका के कहीं अहकाम आए तो अपनी अपनी फिका के मुताबिक उन्होंने अहकाम बतला दिए कि इसका मतलब ये है। सबसे अजीब तफसीर इस दौर में अहमदी भाइयों ने की और ये बतलाने की कोशिश की कि शुरू से लेकर अलिफ लाम मीम से लेकर वन्नास की सीन तक कुरान में जितने मोजज़ात का जिक्र है वो सब गलत हैं, वो मोजज़े नहीं हैं, बल्कि वो बाज़ चीज़ों के नाम हैं, बाज़ वाक़यात हैं, उसमें बाज़ इस्तिलाहात हैं, पत्थर का फटना, 12 चश्मों का निकलना, दरियाए नील का शक हो जाना, मूसा का लश्कर को अपने लेकर जाना, इब्राहिम का परिंदों को जिंदा करना, हजरत सालेह के लिए एक ऊंटनी का आना। उन्होंने कहा यह सब गलत है, ये सब बातिल है, कोई मोजज़ा नहीं है, कोई कर क़यादत नहीं है, बल्कि इससे मुराद ये है, इससे मंशा ये है। और जहां जहां मुसलमानों को ये कहा गया हो कि बड़ी जन्नतें मिलेंगी और तुमको बड़ा आराम मिलेगा, बड़ा सुकून मिलेगा आखिबत में, वहां इस मुफस्सिर ने यह कहा कि ये जन्नत की बातें तो खैर हमको नहीं मालूम, मगर ये सब मुसलमानों का दुनिया में बुलंद होना है कि किसी दिन मुसलमान दुनिया में ताकतवर हो जाएंगे, कवि हो जाएंगे और सब पर ग़लबा पाएंगे। ये एक मुफस्सिर की रफ्तार है।
कि जिसको हमने अब देखा और उसके बाद अब अपनी हद तक हमारे मुफस्सिरीन का तस्करा इसलिए लाजिम है कि इनका तरीक़े अमल क्या था। तो तिबियान से लेकर मोहम्मद इब्न हसन तूसी शेख उत्ताइफा फजल इब्न हसन तवरसी मजमुल बयान बुरहान साफी नूर सकलैन और फिर इसी तरह से तफसीर अबुल फतूह राजी तफसीर जुरजानी तफसीर अल मीज़ान ये हमारे पास जितनी तफसीरें आईं इन सब का एक ही तरीका था और वो ये कि आयत ये है तर्जमा ये है ज्यादा जोर दिया तो इस लफ्ज का इस्तेमाल ये है इंशकाक और इस तरह से मजदर से ये मुश्तक है और आगे बढ़कर इसके लिए कौल मासूम ये है। तो इस तरह से तफसीर कुरान में दो राहें हो गईं। मैंने जायजा लिया है आज तफसीर का और ये बतलाया कि इस वक्त हमारे पास मौजूदा दौर में हमारे हाथों में जो तफसीरें हैं और छप रही हैं उसमें रिजा शाह पहलवी की बेगम फरहा पहलवी के ईमा से ज़ैनुल आबिदीन रहनुमा एक अजीब गरीब तफसीर कर रहे हैं और दूसरी तफसीर अल मीज़ान है दोनों खातिमे के करीब हैं और आखिरी सूरों पर दोनों तफसीरें पहुंच गई हैं। मीज़ान की 19 जिल्दें शाया हो चुकी हैं और 20वीं जिल्द का इंतजार है। इन सब पर नजर गायर डालने के बाद कोई ताली नहीं कोई खुद सिताई नहीं कोई अपने आप को पहचानवाना नहीं बल्कि एक तालिब इल्म का काम ही ये है कि जब आपको दावत दे किसी मसले में तो जाहिर है उसकी नजर हर मंजिल पर रहे कि तफसीर में किसने क्या किया है। तो ये तफसीरें इस वक्त भी तैयार हो रही हैं। आयतुल्लाह लुज़्मा आगाए अबुल कासिम कुई ने तफसीर शुरू की मगर तफसीर सिर्फ मुकदमा तफसीर कुरान लिख सके आगे न पढ़ सके। सूरह हम्द की तफसीर की अहम तरीन किताब इस दौर की है यह मुकदमा जो आयतुल्लाह कुई का है। इसी तरह से हमारे पास जितनी तफसीरें मौजूद हैं वो तफसीरें बिल्कुल अपने लिए एक राह अलग रखती हैं कि ये आयत है ये मानी है ये मुश्किल अल्फाज हैं ये कौल मासूम है और इस तरह से वो आगे बढ़ गए। तो जाहिर है कि अब इन तफसीरों को पढ़ने वाला अपनी किसी तफसीर में जो इस दौर में लिखी जा रही हो वो उन तफासीर से नामुमकिन है कि मदद ले इसलिए कि वो नहीं चाहते कि पूरे कुरान में कहीं किसी मासूम का नाम आए। आपको ताज्जुब होगा कि मोहम्मद अली तफसीर कुरान करते हैं और ये अहमदी हैं और सारे कुरान में हाशिए में एक मकाम पर इमाम हसन का नाम आया है और वल काज़मीन अल गैज़ वल आफीन अन्नास की तफसीर में जॉर्ज सेल के हवाले से उन्होंने इमाम हसन के एक वाक़े को बयान किया कि कनीज ने गर्म गर्म पानी का प्याला
जब उसके हाथ से संभल न सका तो वो हजरत के लिबास पर गिर पड़ा, घबरा के कहा बल काज़मीन अल-ग़ैब। आपने कहा मैंने गुस्सा तो नहीं किया। उसने कहा वल आफीन अनिन नास। आपने कहा मैंने तुझे आजाद कर दिया। उसके बाद उसने कहा कि खुदा एहसान करने वालों का सिला देता है। आपने इनाम दिया और उसको रुख्सत किया। इस वाक़े को जॉर्ज सेल ने लिख के कहा है कि ये अखलाक इंसानी का कामिल तरीन नमूना है। मजबूर हो के मोहम्मद अली ने सिर्फ एक मकाम पर लिखा। और दूसरे मकाम पर कुरान में मैंने आप लोगों से कहा है, मगर याद रखने की कोशिश कीजिए, दूसरे मकाम पर इस पूरे कुरान में एक मरतबा जनाब फातिमा का नाम आया है। और वो इस तरह से आया है कि अल्लाह के रसूल ने बहुत सी शादियां की मगर किसी को औलाद नहीं हुई। उसकी वजह यह थी कि एक बीवी की एक बेटी की औलाद से इस्लाम में इतने फिरके हो गए, अगर तमाम बीवियों को औलाद हो जाती तो इस्लाम पहचाना भी नहीं जाता। ये इस तरह से उन्होंने इस जुमले को लिखा और अपना हक अदा कर दिया, ये बतलाने के लिए कि तसव्वुरात क्या क्या हैं। ये मुख्तसर सी तमहीद आखिरी तकरीर में जरूरी थी, सिर्फ इतना बतलाने के लिए कि कुरान की तफसीर दो धारों पर है, दो रास्तों पर है, दो जुदागाना तरीकों पर है। इनके दो अलग अलग मसलक हैं। एक मसलक ये है कि उस सतह को बाकी रखो जिस सतह को हम अपने से ज्यादा बुलंद नहीं देखना चाहते। दूसरी कोशिश ये है कि सतह रहे या न रहे, ये देखो कि कौल मासूम क्या है, इरशाद मासूम क्या है। और इस तरह से ये तफसीरें लिखी जा रही हैं और जब तक के कुरान बाकी है तफसीरों पर काम होता रहेगा, इसलिए कि यह मौजज़ा है। और अगर मौजज़ा समझ में आ जाए तो फिर मौजज़ा बाकी नहीं रहता, इसलिए अब इस पर काम और होगा, बहुत होगा, ज्यादा होगा। जो चीजें अब तक छिपी हुई हैं वो सामने आएंगी। देखिए यहां तक पहुंचने के बाद जाहिर है कि मैं अपने सिलसिले कलाम से मजबूत हो रहा हूं। सूरह फतह की इस आखिरी आयत की तफसीर में जो मुशगाफियां हुई हैं वो अल्लाह की शान नजर आती है, हैरत होती है कि इस तरह की भी तफसीर होती है। लेकिन आपके इल्म इत्तला के लिए मुझे कहना जरूरी है, मगर पहले जरा उस आयत पे गौर कर लें। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले, जिसने अपने रसूल को हिदायतों के साथ नाजिल किया, दीन हक के साथ नाजिल किया, यह तय किया कि दीन तमाम अदियान पर गालिब हो जाए, दीन तमाम अदियान पर गालिब हो जाए। वह कफा बिल्लाह शहीदा, और खुदा शहीद है, काफी है शहादत के लिए, गवाही के लिए। दीन ने आज तक गलबा नहीं पाया है, तमाम अदियान पर दीन ने गलबा नहीं पाया है, एक दिन उसको गलबा पाना है अगर ये आयत सही है। इसलिए अरसल रसूलहू बिलहुदा के साथ उन हस्तियों का होना जरूरी है जो वल्लज़ीन माहू की मंजिल पर आकर दीन को दर्जे इत्माम पर पहुंचा दें।
और उसको गलबा दें और आवाज दी जाए यमलौल अर्ज किस्तम व अदला कमा मुलियत जुल्मम व जौरा, के जमीन को अदल से मामूर कर देगा जैसे कि जमीन जुल्म से भरी हुई होगी। और उसके बाद कल की गुफ्तगू थी, नाम लिया खत्मी मर्तबत का और कहा रसूलुल्लाह, सूरह फतह है। रसूल बड़ी अजियतें उठा चुके मक्के वालों के हाथों और मक्के वाले ये समझते थे कि रसूल गलती पर गलती कर रहे हैं, रसूल गलती पर गलती कर रहे हैं। तो इरशाद हुआ कि ये जो उनकी निगाह में तेरा जंब है, हमने अब इस पर पर्दा डाल दिया, अब ये लोग पलट के नहीं पूछेंगे। जब इतना माल गनीमत मिलेगा, जब इतनी हुकूमत मिलेगी, जब इतना इख्तदार मिलेगा, तो फिर कोई पूछने वाला नहीं होगा कि तेरा आगाज क्या था, तूने इनके साथ क्या सुलूक किया। यहां से आयत शुरू हुई कि फतेह मुबीन तेरे लिए है। सुलह हुदैबिया का तस्करा आया, सुलह हुदैबिया में जहां तन्हा लफ्ज मोहम्मद लिखा गया, सुलह हुदैबिया में जहां सिर्फ जिसमें का अल्लाहुम्मा लिखा गया, रहमान और रहीम नहीं लिखा गया, उस आयत को खत्म करने के लिए, उस सूरे को खत्म करने के लिए ये लाजिम था ज़ात वाजिब पर कि पैगंबर का पूरा नाम लिखा जाए, लकब लिखा जाए, खिदमत लिखी जाए। इसलिए बड़ी कुव्वत के साथ कहा मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। वल्लदीना माहू, वो लोग जो उनके साथ हैं, वो लोग जो उनके साथ हैं। अब इसके बाद मुफस्सरीन अपने अपने रंग पर आए, उन्होंने कहा अशिद्दाओ अलल कुफार से ये मुराद हैं, रोहमाओ बैनहुम से ये मुराद हैं, तराहुम रुक्कअन सुज्जदा से ये मुराद हैं, और यब्तगूना फजलम मिन अल्लाह व रिजवाना से अली मुराद है। यानी ये चार तकसीम कर दी हिस्सों में और चौथी मंजिल पर फकत फजल इलाही का हामिल अली को बना दिया। और ऐसा मालूम हुआ कि न उनको अशिद्दाओ अलल कुफार से काम है, न रोहमाओ बैनहुम से काम है, न तराहुम रुक्कअन सुज्जदा से काम है। का अली यब्तगून फज़लम मिन अल्लाह व रिज़वाना की मंजिल पर हैं। यह ख्वाजा अब्दुल्लाह अंसारी की वो मशहूर तफसीर है जिसकी 10 जिल्दें दानिशगाह तेहरान ने शाया की हैं, मैं उसकी नवीं जिल्द से पढ़ रहा हूँ। उन्होंने कहा कि अली इस मंजिल पर हैं, यब्तगून फज़लम मिन अल्लाह व रिज़वाना, अल्लाह का फजल चाहते हैं, अल्लाह की रजा चाहते हैं। बहरहाल कोई आदमी अगर किसी मकाम पर भी अड़ जाए और साबित कदम हो जाए कि बस यही तय करेंगे कि अब फजल इलाही इसी के साथ है, तो खैबर में यह फजल इलाही रहा, खंदक में यह फजल इलाही रहा, हुनैन में यह फजल इलाही रहा, बद्र में यह फजल इलाही रहा, और अब जो मुस्लिम मुअर्रिकीन लिखे जा रहे हैं कि अल्लाह के फजल से कामयाबियां हुई, तो अल्लाह का फजल गोया अली का नाम। فضلم من اللہ و رضوانا یہ ان کا نام ہے، سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، وہ تمام لوگ ہیں جو رسول کے ساتھ نماز پڑھتے تھے، جو رسول کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے۔ جابر ابن عبداللہ انصاری سے
नमाज का हाल पूछा गया कि कैसे कैसे नमाजी थे, तो मुस्कुरा के कहने लगे न पूछो तो बेहतर है। जब जोर दिया कि आखिर कोई तो वाकया तुमको याद होगा, कहा मुझे क्या याद है, कुरान याद दिलाता है और सूरह जुमा में याद दिलाता है। फ़ाइज़ा राउ तिजारतन औ लहवन फज़ू इलैहा व तरकू का कायमा। नमाज जुमा तू पढ़ा रहा था और तिजारत के काफिले बाजे बजाते हुए आए, तो तेरी नमाज छोड़ के सब भाग गए और तू अकेला हो गया। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी कहते हैं कि भरी मस्जिद में कुल 12 रह गए, उनमें से मैं भी एक था, मैं भी एक था। इसके बाद किसी और को यह तौफीक ही नहीं हुई जो मुड़ के कहता मैं भी था। जुमा है 62वां सूरा है कुरान का, इसकी तफसीर कीजिए तो पता चलेगा कि किस मकाम पे आप हैं। 61वां सूरा सूरह सफ है, उसके बाद जुमा है। जाहिर है इरशाद होता है कि नमाज के आलम में, ये नहीं कहा कि खुतबा पढ़ रहे थे आप चलो उठ के जाएंगे, ये नहीं कहा कि आप तकरीर कर रहे थे लोग चले गए, ये नहीं कहा कि आप कुछ नसीहतें कर रहे थे लोग चले गए, नहीं। तरकू का कायमा, अभी तू क़याम के आलम ही में था, क़याम ही के आलम में था कि सिर्फ 12 आदमी रह गए। तो क्या हैरत की बात है कि जैसी नमाज वैसी जंगे नहरवान। वहां 9 रह गए, 10 रह गए, यहाँ 12 रह गए, कोई फर्क नहीं है बंदगी में और जिहाद में, तो फिर कैसे फर्क ला रहे हैं। अशिद्दाओ अलल कुफार और सीमा हम फी वजूहिहिम मिन अथरि सुजूद में, नहरवान को भी हमने देखा और जुमे की नमाज को भी हमने तो अब इस एतबार से अगर ये सारे सिफात मुख्तलिफ हिस्सों में बांट दिए जाएं तो उन आयतों को क्या करें, उन आयतों को क्या करेंगे जो कुरान में दूसरे मकामात पर मौजूद हैं कि जहां सजदों का ये आलम है, जहां जिहाद का ये आलम है, जहां फजल और रिजवान इलाही को ढूंढने का ये आलम है, कि हर मंजिल पर हैरानी सी हैरानी होती है। मैं आपकी फिक्र पर ज्यादा बार नहीं डालूंगा, मगर मैं चाहता था कि ये तकरीर बहर सूरत आप महफूज करें, समझने की कोशिश करें। मुझे उज्र नहीं है, मुझे उज्र नहीं है। अच्छा तकसीम कर दो, तकसीम कर दो। अशिद्दाओ अलल कुफार, ये रहमाओ बैनहुम, ये तराहुम रुकान सुजदा, ये और चौथी मंजिल पर यब्तगूना फज़लम मिनल्लाहि व रिज़वाना। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, मगर उसकी मिसाल जो कुरान ने दी है वो तकसीम करके नहीं दी है। जरा मिसाल को अब समझिए, ज़ालिका मसलहुम फित तौरात, तौरात में तो ये तस्करा है, वो मसलहुम फिल इंजील, और इंजील की मिसाल ये है कज़रइन, के जैसे
तुक्म को रखा गया, अखरज शताहू, वो तुक्म फटा, बालियां नजर आई, फादरहू, वो दरख्त बड़ा, फस्तगलसा, उसकी जड़ें मजबूत हुई, फस्तवा अला सूके ही, अब उसकी शाखें फैली, एक तुख्म, एक दरख्त, एक सिलसिला, एक ही शजर की शाखें, न ये न वो न वो। क्या होगा, आयत मुकम्मल है, ज़ालिका मसलहुम फित्तौरात, वो मसलहुम फिलंजील का ज़रइन अखरज शताहू फाज़रहू फस्तगलसा फस्तवा अला सूखी युजिबु ज़र्रा, किसान देख के अब खुश हो गया, क्या खेती है, क्या दरख्त उभर आया है, और फिर ले यकीन पे ही मिल कुफार, और काफिर जलने लगे कि जैसे दरख्त ये फूल रहा है फल रहा है, तो इंजील में जो मिसाल है उसने तौरात की हकीकत को वाज़ह कर दिया। तौरात पहले आई, इंजील बाद में आई, इंजील ने बतलाया कि मुख्तलिफ दरख्त नहीं है, ये एक ही दरख्त है जो इस तरह से बढ़ रहा है, शजर शजर नबुव्वत है, शजर शजर रिसालत है, शजर शजर विलायत है, ये इब्राहिम की दुआ है, ये इस्माइल का ख्वाब है, ये वो घराना है कि तनाव सकतुम कराओ मुल असलाब इला मुत अराउतिल अरहाम, यही वो मंजिल है जहां करीम सुल्बों ने इस नूर को ताहिर रहमा में मुंतकिल किया है। देखिए, मैंने आवाज धीमे इस अमर की कोशिश की कि आवाज बुलंद न हो, मैं अपने आप पर जहमत न लूं ज्यादा, फकत इसलिए कि आज जरा कुछ देर तक आपको सताना चाहता हूं। जब तक बहस खत्म न हो जाए, सूरा खत्म न हो जाए, तशनगी मुझे भी रहेगी, आपको भी रहेगी। मालूम नहीं मेरे टेप रिकॉर्डर्स का क्या आलम है, कितनी जगह है। बहरहाल अब वो होशियार रहें और देख समझ के टेप करें। अब आपने देखा, पहली हिफाजत की वल्लज़ीना माहू कहकर मईयत बन, उसके बाद जब नाम लिया तो इल्म इलाही में था कि सिफात कहीं तकसीम न हो। अब एक नई बात की और कहा कि ये सब कुछ दुरुस्त, ये सब कुछ दुरुस्त, वो उनके साथ हैं, काफिरों पे सख्त हैं, आपस में रहीम हैं, कभी रुकू में हैं कभी सुजूद में हैं, फजल इलाही के तालिब हैं। और फिर जाहिर है कि तौरात में यह मिसाल है, इंजील में यह मिसाल है, मगर हबीब वादल्लाहुल्लज़ीना, खुदा ने वादा यह किया है, काफी था ये कि वल्लज़ीना माहू, मगर अब बहस माहू की नहीं, आयत खत्म नहीं हुई, अब बहस आ रही है वादल्लाहुल्लज़ीना आमनू,
اللہ نے آپ وعدہ کیا ہے ایمان والوں سے وہ عمل الصالحات اور جنہوں نے نیک کام کیے منہم ان میں سے یہ تیسری تہدید یہ من تبعیضیہ ہے من بیانیہ نہیں ہے من بیانیہ بغیر ضمیر کے آتا ہے من تبعیضیہ کے لیے ضمیر آ جاتی ہے یا ضمیر موجود ہے وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم ان میں سے سب کے سب نہیں بحث صاحب میزان نے کی ہے اپنی طرف سے ایک لفظ نہیں رائے نہیں قیاس نہیں کچھ نہیں علماء کی بحث ہے وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم بھائی نہ آمنو کی ضرورت تھی نہ عملوا الصالحات کی ضرورت تھی جب والذین معہ تھا ختم ہو گیا اتنی تعریف کر کے آ رہے ہیں نا حکم ہوتا کہ یہ جنت میں جائیں گے نہیں ان میں سے جو ایمان اور عمل صالح میں کامل ہوں گے منہم مغفرتن و اجر عظیما ہوں گے اشداء علی الکفار بھی ہوں گے رحماء بینہم بھی ہوں گے تراہم رکعان سجدا بھی ہوں گے یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا بھی ہوں گے سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود بھی ہوں گے اور بندگی کا یہ عالم ہوگا کہ رات رات بھر جاگ کے سجدے کریں گے روزے کا یہ عالم ہوگا کہ ہر روز روزہ رکھیں گے پیشانیوں کا یہ عالم ہوگا کہ زخمی ہوگی اور پھر نہروان کا میدان ہوگا آپ کو ملے میں اب تفصیل کی ضرورت نہیں سب عرض کر چکا ہوں وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ و اجرا عظیما تب آپ نے دیکھا والذین معہ وہ لوگ جو ساتھ تو اب کل کی گفتگو یہ تھی کہ معہ میں اگر کسی اور کو پہلے پیش کیا گیا ہے کسی اور کا تعارف کیا گیا تو ہمارے پاس فلسفے میں ایک لفظ ہے نوجوان بچے یاد رکھیں سنخیت سین نون خے یہ تے سنخیت سنخیت یعنی سطح کا برابر ہونا اصل کا برابر ہونا اوریجنل ایک ہونا فطرتن یکساں ہونا ایک کا دوسرے میں ضم ہونا ایک کا دوسرے میں گھل مل جانا اس کو کہتے ہیں سنخیت نبی کی سنخیت یہ ہے ماہو کی منزل پر کہ الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم القبائس ویضع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم فالذین آمنوا به وعزروہ ونصروہ واتبعوا نور الذي انزل معه یہ کل گفتگو ہو چکی تھی آج یادہ کر رہا ہوں وہ نبی رسول جو تم پہ احسان کرتا ہے تمہارے بار کو کم کرتا ہے تمہاری پریشانیوں کو دور کرتا ہے حلال کو حلال اور حرام کو حرام قرار دیتا ہے جو اس پہ ایمان لائے اس کی مدد کریں اور پیروی کریں پیروی کریں اس نور کی جو اس کے ساتھ نازل ہوا دیکھیے بڑی عجیب بات ہے انزل معہ وہ نور جو نبی کے ساتھ نازل ہوا
नबी नूर के साथ नहीं आया। यानी नबी के लिए नहीं कहा गया कि नबी को हमने नूर के साथ नाजिल किया, नहीं, नूर को नाजिल किया नबी के साथ। उलाएका हुमुल मुफ्लिहून, वो लोग फलाह पाने वाले हैं। अब यहां मिनहुम नहीं है, देखिए इल्मी गुफ्तगू है, इस आयत में मिनहुम नहीं है। والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه، एक ही शर्त लगा दी और उस नूर की पैरवी करें जो साथ नाजिल हुआ है, जो साथ नाजिल हुआ है। انزل معه اولئك هم المفلحون، बस वही फलाह पाने वाले। अब ये देखना है कि साथ कौन आया, साथ कौन आया। पहले ये देखो कि ये कब से आया हुआ है। अब देखिए यहां से हम थोड़ी सी रहमत देंगे। इमाम फखरुद्दीन राजी तफसीर कबीर सूरह शोरा की तफसीर कर रहे हैं और एक मकाम आया और उसमें एक मकाम यह था कि जहां इशाद हुआ कि वह तवक्कल अलल अजीजिर रहीम अल्लज़ी। अच्छा आयत पूरी सुनेंगे फिर तो, और दो आयतें ऊपर सूरह शोरा की और दो आयतें, ये 126वीं आयत है, मैं 124 से पढ़ूं। तो पहले इशाद हुआ कि वंजर अशीरत अकल अकरबीन, हबीब अपने कराबतदारों को डराओ, अपने नजदीक रहने वालों को अपने अकरबा को आगाह करो कि तुम रसूल हो गए। वल्लजीना माहू में अशीरत अकल अकरबीन की मंजिल पर कौन कौन थे। अब बहस इल्मी शुरू हुई। वल्लज़ीन माहू वंदिर अशीरतक अल-अक्रमीन वक्फिर जनाह का लिमन तबाका मिनल मोमिनीन, और जो साहिबान ईमान में से तेरी पैरवी करे उसके लिए अपने दोष को झुका दे। दावत जुल अशीरा से लेकर बुत शिकनी तक वंजर अशीरत का लखरबीन वक्फिर जनाह का लमन तबा का मिनल मोमिनीन वैन सौ का मिन हम फगुल बरियम मिम्मा तामलून, और इनमें से अगर कोई मासियत करे तो तू बरी हो जा और कह दे कि मैं तुम्हारे अमल से बरी हूं, मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है। नबी कह दे कि मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है, और जो साथ दे पैरवी करे वो इस मंजिल पर पैरवी करे कि तुम्हारे दोष उसके लिए झुक जाए। और तुम ये कहो सिल्मों का सिल्मी या अली, हरबों का हरबी या अली, तुमसे सुलहा मुझसे सुलहा, तुमसे जंग मुझसे जंग। देखा बतलाया कि कह दो कि मैं बरी हूं, और वह तवक्कल अलल अजीजुर रहीम अल्लज़ी, और भरोसा कर गालिब रहीम पर, अल्लज़ी यराक जो तुझे देखता है, हीन तकूम जब तू क़याम करता है, वह तकल्लुबुका फिस्साजिदीन, और जब तू पलट
پلٹ کر سجدہ کرنے والوں میں آتا ہے. امام فخر الدین رازی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اس آیت کے معنی ہی یہ ہیں کہ نبی کا نور آدم کی پیشانی سے چلا, نوح کے پاس آیا, ابراہیم کے پاس آیا, اسماعیل کے پاس آیا, اولاد اسماعیل کے پاس آیا, عبد المطلب کے پاس آیا. تو دیکھنا یہ ہے کہ جیسے جیسے امام فخر الدین رازی نام لیتے جا رہے ہیں کہ کس کس صلب میں آیا, وہاں یہ پوچھنا ہے کہ والذین معہ میں ساتھ جاؤں گا. یہ آغاز ہے, اب یہ آغاز ہے, یعنی کہاں سے ساتھ ہے, کہاں سے ساتھ ہے اور دائرے کہاں تک ساتھ رہیں گے. حتی یردا علی الحوض, وہاں تک والذین معہ ساتھ جا رہے ہیں. تو اتنی سنخیت, اتنا گھل مل جانا, اتنا شیر و شکر ہو جانا, اور یہی وہ من, یہی وہ منزل ہے کہ سینائی سنے وفات 525 ہجری, عجیب شہر گاؤ مرتضائی کہ کرد یزدان نش. مرتضائی, مرتضی وہ کہ جس کے لیے یزدان نے یہ طے کر دیا تھا, مرتضائی کہ کرد یزدان نش ہم رہے جان مصطفیٰ جان. مرتضی, یہ پانچ شعر یاد رکھنے کے قابل ہیں, میں نے کبھی پڑھا تھا. ظاہر ہے کہ عبادت کی راتیں ہیں, گزر جائے یہ وقت اس طرح سے. سینائی حنفی ہیں اور ظاہر ہے کہ وہ فقہ جعفری سے متعلق نہیں ہے, مگر جہاں انسان کسی علم کے کمال پر پہنچتا ہے تو پھر اس کو کمال سے محبت شروع ہوتی ہے, اور ایسی منزل پر سینائی ہو یا تار, رومی ہو یا اقبال, سب کا ایک ہی عالم ہے. اور یہی وجہ تھی کہ اقبال کا یہ عالم تھا کہ غزل پڑھ رہے تھے لاہور میں, عجیب شان سے غزل پڑھی اور کہا کہ بے اختیار کمالوں کا, خیالوں کا, یہ ردیف اور قافیے تھے, اور ولی بھی, رند بھی, شاعر بھی, کیا نہیں اقبال, حساب ہے کوئی کمبخت کے کمالوں کا. معمول یہ رہے, ولی بھی, رند بھی, شاعر بھی, کیا نہیں اقبال, حساب ہے کوئی کمبخت کے کمالوں کا. پلٹ کے شعر کا سنا ہے میں نے, نجف میں بھی صورت سینا کوئی مقام ہے غش کھا کے گرنے والا. حساب ہے کوئی کمبخت کے کمالوں کا, سنا ہے میں نے نجف میں بھی صورت سینا کوئی مقام ہے غش کھا کے گرنے والوں کا. کیا, کس منزل پر نجف کو دیکھا, کون غش کھا کے گر گیا, کس کو تور بنایا,
बहरहाल ये वो मंजिल है कि जहां इंसान तलब कमाल में मोहब्बत कमाल पैदा करता है, और इसी मंजिल पर सनाई ने कहा ऐ सनाई जकुवत ईमान, मसनवी कह रहे हैं खुलफाए सलासा की तारीफ करते हुए आ रहे हैं, ऐ सनाई जकुवत ईमान मध हैदर बगु पसद उस्मान, अल मदीहश मदाओ यह मुतलक बे अख्तियार, अब अली का नाम आया अज मदी हश मदा यह मुतलक ज़हक अल बातिल अस्तजाल। अजनाईद कुवत ईमान मद हैदर बगु पसल उस्मान, अज मदी हश मदा यह मुतलक ज़हक अल बातिल अस्तजाल, मुर्तजाई के कर्द यजदानश हम रहे जाने मुस्तफा जानश, वल्लज़ीना माहू दोनों की जान एक है। अब देखिए वो कैसे वल्लज़ीना माहू को साबित करते हैं, दो रविंदा तू अख्तरे गर्दू, दो चलने वाले जैसे दो सितारे साथ साथ चले, दो बिरादर तू मूसी ओ हारून, दो भाई जैसे मूसा ओ हारून साथ साथ जाए, हर दो एक दुर जे एक सदफ बूदम, हर दो एक दुर दोनों एक मोती एक ही सदफ के हैं, इसलिए कि अब्दुल मुत्तलिब के पास जब नूर पहुंचा हसारा निस्फैन निस्फुन सी अब्दुल्ला और निस्फुन सी अबी तालिब। आखिरी मंजिल मैंने समझाया, कई मरतबा समझाया कि फारसी में लफ्ज बर बेरे फल के माना है, बर इस समर का बर ये है यानी बर फल, तो बे अख्तियार कहा तो नबुकशाद इल्म है दर दर, नबुकशाद इल्म है दर दर, न देहद सुन्नते पयंबर बर, नबुकशाद इल्म है दर दर, न देहद सुन्नते पयंबर बर, सुन्नत इल्म चाहिए अली का इल्म चाहिए, दरवाजा खुले हैदर के आखिर में दर है, पैगंबर के आखिर में बर है, किस सनत शेरी से काम लिया है, नबुकशाओ दिल में है दर दर, न देहत सुन्नत पैगंबर बर, तो ये मकाम है जहां तलब कमाल में इंसान सब कुछ भूल जाता है कि वो कहाँ है किस मकाम पर है। मैंने मीर तकी मीर को कल पढ़ा था, दो बंद पढ़े थे, दो बंद और सुन लीजिए, रह विलाए अली का ख्वाहिश मन, रह विलाए अली का ख्वाहिश मन, ये है शेवा खुदा रसूल पसंद, ख्वाहिश मन ये शेवा खुदा और रसूल पसंद, दब के हरगिज न रख जबान को बंद, दब के हरगिज न रख जबान को बंद, पस्त करने को मुद्दई के बलान या अली कहा दब के हरगिज न रख जबान को बंद, पस्त
करने को मुद्दाई के बलन अजीब चीज है। मैं कितनी इसकी तशरीह करूं, देखिए हमको किसी से कोई काम नहीं है, कोई किसी तरह से हमला कर किसी का जिक्र छेड़ दे। आप अगर सिर्फ यही कहते जाएं या अली या अली, सबका जवाब हो गया। पस करने के मुद्दई, पस करने को मुद्दई के बलंद, ये इबादत बरेलवी के दीवान से पढ़ रहा हूँ। मुलाहिजा फरमा ले, कोई चुटकुला नहीं है जो बाप दादा से आया हो, छपी हुई किताब है। ये मैं हवाला दे रहा था, दीवान कुल्लियात अमीर मौजूद है। और एक बंद अजीब व गरीब कहा, सौंप रख उसको अपनी मौत व हया, सौंप रख उसको अपनी मौत व हयात, रहमत सिर्फ है अली की दा। तकमीर है, ये उर्दू जबान है, ये उर्दू अदब है। सौंप रख उसको अपनी मौत तो हयात, रहमत सिर्फ है अली की जात, बस है उसकी विला बराए नजा, बस है उसकी विला बराए नजा। बातें यूं सौ हैं पर यही है बात, या अली या अली। ظاہر ہے ہمارے پاس رقص نہیں ہے، ہمارے پاس وجد نہیں ہے، ہمارے پاس حال نہیں ہے، ہمارے پاس ہنگامہ آرائی نہیں ہے، مگر لذت عقلی ہے، لذت عقلی ہے۔ اور یہی لذت عقلی ہے جائیں غالب کو یہ کہنا پڑا کہ عاشقم کس ندانت کس ندانی اس قرد بیگانا، عاشقم لیکن ندانی اس قرد بیگانا۔ میں عاشق تو ہوں، کہیں آپ بے عقل سے کہیں گے مجھے میں عاشق ہوں، آپ بے عقل نہیں کہنا، اس لیے کہ ہوشیارم با خدا و با علی دیوانا۔ قصرت بھی گانا یارم با خدا بال دیوانا۔ اور جب یہ کہہ دے کوئی کہ ہوشیار ہوں، خدا سے ہوشیار ہوں، یہاں دیوانگی ہے، یہاں دیوانگی ہے، تو اب دیوانگی جب کا اعلان ہو جائے تو پھر دیوانے سے کچھ نہیں پوچھتے، دیوانے سے کچھ نہیں پوچھتے کہ تیری تکلیف شرعی کیا ہے۔ اور اس مقام پر اس کو کہنا پڑا، مست ولائے حیدر دم ہم دم علی علی، ہر دو جہاں سے دل برم۔ یہ شمس تبریز ہے۔ اور یہ آخری منزلیں ہیں، یاد دلانا چاہتا ہوں کہ میں اس کے ولاؤ میں مست ہوں، اور بار بار علی علی کہہ رہا ہوں، مست ولاؤ حیدر دم ہم دم علی علی۔ لازمی نتیجہ یہ کہ دونوں جہان میرے دلبر کے لیے دم حمد ہم علی علی، جانے جہاں نے من علی، روح رواں نے من علی، تازہ بہار گلشنم دم حمد ہم علی۔ میری جان ہے، میری روح ہے، میرے گلشن کی بہار ہے،
इसीलिए तो अली अली कहता चला जा रहा हूँ, शोले तूर कुल कफाओ शमा फुरूज इन नमा, शोले तूर कुल कफाओ, इकबाल ने तूर को डिफाइन नहीं किया था, शम्स तबरेज ने बतलाया कि तूर ये है कि जहां तजल्लियों में सिनकियत आए, कुल कफा बिल्लाही शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहू इल्मुल किताब। अरे मैयत रसूल की देख रहे हो, ये तो कहीं और मैयत है। शोले तूर कुल कफाओ शमा फुरूज इन नमाओ। अब इन नमाओ से मालूम नहीं क्या मुराद है, इन नमा युरीदुल्लाह युद्धवान को मुर्रिफ है, या फिर और आगे बढ़कर इन नमाम रहू इधारयन अकूल लहू कुन फयकून है। शोले तूर कुल कफाओ शमा फुरूज इन नमाओ नूर नमाए जुलमतम, मेरे अंधेरे को नूर दिखलाने वाला नूर नुमतम, दम हम दम अली अली गौहरे ताजे लावला, बोला बोला गौहरे ताजे लावला, ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला बल्का। कितना वक्त चाहिए मैं उन तमाम हदीसों को कहां पढ़ूं जहां दो ला इस्तेमाल किए गए। एक को आपको याद है ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला ज़ुल्फ़िकार, एक और भी याद रख लीजिए ला युहिब्बुका इल्ला मोमिन वला युबग़िदुका इल्ला मुनाफ़िक, गौहर ताज ला वला शाहिद पर्दा दना, शाहिद पर्दा तना। अरे एक ही तो गवाह है, शाहिद पर्दा तना जलवे बर्क है रतम, जलवे बर्क है रतम दम हम दम अली अली सुर सराय ला इला, सुर सराय ला इला नुक्ता बाय बिस्मिल्लाह, लाओ इलाह नुक्ता बाय बिस्मिल्लाह, ला इलाह की सरा का राज। अब ये शम्स तबरेज जाने और मौलाना रूम जाने, हमारा दखल नहीं है, हम नहीं जा सकते। सिर सराए लाओ इला नुक्ते बाए बिस्मिल्लाह अव्वल नक्श वल कलम, नून वल कलम, वल कलम का पहला नक्श। देखा आपने मैयत कहां से शुरू हो रही है, नुक्ते बाए बिस्मिल्लाह सिर सराए लाओ इला अव्वल नक्श वल कलम, दम हम दम अली अली, याद रखने की कोशिश कीजिए, मुमकिन है वाजिबुल वजूद, मुमकिन है वाजिबुल वजूद, वाजिब मुमकिन उल खुलूद। वाजिब मुमकिन उल खुलूद, तर्जमे के बगैर, तर्जमा साहिबाने अकल पर, मुमकिन वाजिब उल वजूद वाजिब मुमकिन उल खुलूद। तीसरा मिसरा सुनेंगे आप, नक्शे हुदूस बरकदम, नक्शे हुदूस बर कदम, दम
جس منزل پر پہنچ کر بے ساختگی کا باد ہے حب مرتضی ساقیا ہے بدہ مرا تشنے اوز جامنم تو محمدم علی جامنم اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے جتنی اس بادے کی پرواہ ہے جتنی اس جام محبت کی پرواہ ہے تشنہ اوز جامنم دم ہم دم علی علی جام محبت اشکرم پردہ ضبط بردرم جام ملا میں نے ضبط کے پردے کو چاک کیا ناراض سینہ درکشم اب جب پردہ چاک ہوا تو اب کچھ بھی باقی نہیں رہا دم ہم دم علی بده مرا تشنه اوز جام منم دم محمدم علی علی جام محبتش قرم پردای زبط بردرم بردرم پارنا پردای زبط بردرم ناراض سینا در کشم دم محمدم علی علی ہاں ہاں اب میں مست بھی ہوں میں مست بھی ہوں پی چکا ہوں پی چکا ہوں اس لیے اب کوئی عالم کچھ نہ کہے مطرب خوش نوا دیا مطرب خوش نوا دیا نغمہ بلحسن سرا ارے کوئی نغمہ چھیڑ دے ابو الحسن والا دست دنم زیرو بم میں نیچے اوپر برابر ہاتھ مارتے رہوں گا دم حمدم علی علی اور اس طرح سے ناراض ہائے ہو کشم مطرب کی آواز بھی آ گئی میں نے جام بھی پی لیا پردے ضبط کو بھی چاک کر دیا میں نے مطرب کی آواز سنی ظاہر ہے کہ میں نے اپنے آپ کو اس محویت میں ڈال دیا کہ ایک مرتبہ ناراض ہائے ہو کشم اب ہو میں نے آوازیں لگائی میری منزل کیا ہے سوی نجف رواں شواں میں نجف کی طرف چلا مجھے راستہ بتلانے کی ضرورت نہیں مجھے نجف معلوم ہے روضہ معلوم ہے میری منزل معلوم ہے میرا مقصد معلوم ہے میری وعدہ گاہ معلوم ہے سوی نجف رواں شوم بوسا براستہ زنم دم حمدم علی علی میں نے چوکھٹ کا بوسا دیا داخل قبا شوم مجھے زیارت کی ضرورت نہیں مجھے اذن دخول کی ضرورت نہیں مجھے پوچھنے کی ضرورت نہیں تیرا بن کے آیا ہوں تیرا غیر بن کے نہیں آیا داخل قبا شوم داخل قبا شوم اب میں قبے میں پہنچا اب کیا کروں اب کیا کروں سلام کروں دعا پڑھوں فاتحہ پڑھوں ارے میں کیا
सारी चीजें जानता हूं कि तू शोला तूर कुल कफा है, तू शमा फुरूज इन्नवा है, तू शाहिद पर्दे दना है, तू लाओ ला के करीब है। इतना सब जानकर अब दुआ और फातिहा का काम नहीं है, दाखिल कुब्बा शवम सजदा बहुन सनम को नाम, सजदा बहुन सनम को नाम। अब यह जिम्मेदारी उसकी है, मेरे अल्फाज नहीं है। अब मैंने किसी मकाम पर सर को रख दिया, सर रख दिया हमने, डरे जाना ना समझ कर, काफिर है जो सजदा करे बुतखाना। शवम नारा जहाँ